और मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा और बैतूल में कफ सिरप से अब तक 19 बच्चों की जान जा चुकी है। वहीं पंजाब में कोल्ड रिफ कफ सिरप पर बैन लगा दिया गया है। मध्य प्रदेश में कोल्ड रिफ कफ सिरप पीने से 15 बच्चों की मौत हो गई। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को एक एडवाइजरी जारी की। मेडिकल स्टोर संचालक बिना डॉक्टर के पर्चे के दवाई नहीं देंगे। उल्लंघन करने पर कार्रवाई की जाएगी। दरअसल केंद्र सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राज्य के नियंत्रक खाद्य और औषधि प्रशासन से चर्चा की। इस चर्चा में कफ सिरप को लेकर गाइडलाइंस जारी करने और नियमों का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई के निर्देश दिए। केंद्र सरकार से एडवाइजरी मिलने के बाद राज्य सरकार भी अलर्ट मोड पर है। अधिकारियों के मुताबिक मेडिकल स्टोर्स में सरप्राइज जांच की जाएगी। नियमों का उल्लंघन करने वाले मेडिकल स्टोर संचालकों पर कार्रवाई की जाएगी। कफ सिरप की सप्लाई यहाँ जबलपुर से कटारिया ये जो फार्मास्यूटिकल है यहाँ से की गई थी। तो ये जानकारी मिली तो कलेक्टर महोदय एवं SDM महोदय के निर्देशन में अग्रिम कार्रवाई जाँच किए जाने तक हमने जो गोदाम जिसमें दवाइयाँ रखी हुई थी उसको सील कर दिया गया। बता दें, राजस्थान में भी कफ सिरप पीने से भरतपुर और सीकर में एक मौत हुई है। तो मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत पर सवाल उठ रहे हैं, तो ग्राउंड पर भी इस मामले पर कार्रवाई जारी है। भोपाल से हमारे संवाददाता शुभम की एक ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। छिंदवाड़ा में एक के बाद एक बच्चों की मौत हो रही है। अब ड्रग डिपार्टमेंट भी जागा है और अब भोपाल सहित पूरे प्रदेश में कार्रवाई भी हो रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तस्वीरों में, ये दवा बाजार है और जो 2 नई दवाएं हैं उसको भी एक तरह से उस पर प्रतिबंध लगाया गया है। छापेमार कार्रवाई चल रही है। यहाँ पर जो ड्रग इंस्पेक्टर हैं वो हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम KL अग्रवाल है, मैं ड्रग्स इंस्पेक्टर हूँ। बताइए, आपकी पूरी कार्रवाई आपकी क्या हो रही है? कितनी सिरप जब्त की है, कौन सी जब्त? जो अभी निर्देश निकले थे और कल जो एक दवाई अमानक इस तरह की घोषित की गई है, तो उसी के अंदर हम जांच कर रहे हैं और उस कंपनी की अगर दूसरे बैच की दवाई यहाँ पे मिली है तो एहतियात के तौर पे उसको भी हम लोगों ने अभी विक्रय करने से रोक दिया है और इसकी सैंपलिंग कर ली है। सैंपलिंग करके इसको लैब में भेजेंगे और इसका जाँच के हम आने तक इनको बोल दिया है कि इस दवाई का विक्रय ना करें। कुल मिलाकर पूरे प्रदेश में ही कार्रवाई चल रही है ड्रग डिपार्टमेंट की। जितने भी सिरप हैं जो कि जिसमें अनियमितताएं मिली हैं, जिसमें एक तरह से आप कह सकते हैं जहर मिला है, उन्हीं दवाओं के सैंपल भी लिए जा रहे हैं और उन्हें इसी तरह से सील भी किया जा रहा है।